अपने बयान को लेकर सुर्खियों में बनी रहने वाली भोपाल से बीजेपी की सांसद प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने एक बार फिर से विवादित बयान दिया है। इस बार उन्होंने अजान को लेकर बयान दिया है। एक कार्यक्रम में प्रज्ञा ठाकुर ने कहा कि अजान की आवाज़ बहुत तेज आती है जिससे नींद हराम हो जाती है। कुछ मरीज भी होते हैं जिनका बीपी बढ़ जाता है। प्रज्ञा ठाकुर ने ये बयान भोपाल के बैरसिया में एक कार्यक्रम के दौरान दिया। उन्होंने कहा कि ये आवाज़ ज़ोरों से आती है और सुबह 5:30 बजे जब ये आवाज़ शुरू होती है और सुबह 5:30 बजे ये आवाज़ शुरू होती है तो ये काफ़ी वक्त तक चलती रहती है, जिसकी वजह से लोगों को काफ़ी दिक्कत होती है। बहुत जोर जोर से आवाजें आती हैं सुबह 5:00 से और वो आवाजें लगातार चलती रहती हैं। सबकी नींद हराम होती है, सबकी नींद खराब होती है। कुछ लोगों पेशेंट भी होते हैं, उनकी भी बीपी बढ़ते हैं। किसी को कोई तकलीफ, किसी पेशेंट को रात भर नींद नहीं आती है, लेकिन वो सुबह निद्रा में जब जाता है तो आवाजों से विघ्न पैदा करता है। और सच बताऊं तो साधु सन्यासी जो होते हैं उनकी ध्यान साधना का समय भी 4 बजे ब्रह्म मुहूर्त से होता है। हमारी आरती का समय भी, प्रथम आरती का समय भी सुबह 4 बजे से प्रारंभ होता है, ब्रह्म मुहूर्त से प्रारंभ होता है। लेकिन किसी को कोई परवाह नहीं है इस बात की। वो जबरदस्ती के माइक हमारे कानों में गूंजते हैं और वो देते हैं, और जब हम माइक लगा लेते हैं तो विधर्मियों को बड़ी पीड़ा होती है और कहते हैं कि हम किसी और इबादत का कोई शब्द नहीं सुन सकते, क्योंकि हमारे धर्म में, हमारे इस्लाम में ये ठीक नहीं माना जाता और हमारे इस्लाम में ये जायज नहीं माना जाता। तो मैं कहती हूं कि किसी में जायज माना जाए ना जायज माना जाए, क्या हमें उसकी चिंता है? बिल्कुल करते हैं, हिंदू तो करता है, क्योंकि हम सर्वपंथ समभाव की भावना रखते हैं। लोग परिभाषा दे दिए कांग्रेस के समय में, सर्वधर्म समभाव मेरी एक शुद्ध परिभाषा है। कोई और धर्म है ही नहीं। अगर कोई धर्म है तो वो सिर्फ सनातन धर्म है और कोई धर्म है ही नहीं। प्रज्ञा सिंह ठाकुर की अगर बात करें तो अक्सर अपने बयानों को लेकर वो चर्चा में रहती हैं। कुछ महीनों पहले पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों पर उन्होंने कहा था कि ये सिर्फ और सिर्फ फोकट का प्रोपेगेंडा है। उन्होंने कहा था कि जो लोग बोलते हैं कि पेट्रोल डीजल महंगा है, ये महंगाई कुछ और नहीं बल्कि ये कांग्रेसियों की मानसिकता का एक प्रोपेगेंडा है।